हेलो एवरीवन। आज मैं आपको फोनिक साउंड ऑफ सी वर्ड लेटर का सिखाने जा रही हूँ। सी लेटर्स के जो वर्ड्स हैं वो क या स से रीड किए जाते हैं। फोनिक साउंड उसका क और स है। मैं आपको कुछ इसके वर्ड्स दिखा देती हूँ। ये देखिए, CAT कैट। तो हमने क और ए कैट। मैं आपको एक का फोनिक साउंड सिखा चुकी हूँ। CENTRAL सेंट्रल दिख रहा है आपको। क एंड स दोनों चीज मैं आपको एग्जांपल सहित सिखा रही हूँ। कैट, सेंट्रल, क्लिप, क फोनिक साउंड क, क्लिप, क्लैप, क, क्लैप, काउ। नाउ थैंक यू सो मच।